सबसे पहले ये आदमी इस बॉल को काट लेता है और इसके ऊपर नारियल का पेड़ लगा देता है और साथ ही कुछ पुतलों को भी बैठा देता है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई रेगिस्तान में घूम रहा हो। इसके बाद ये आदमी इस झंडी के नीचे 2 पुतलों को बैठा देता है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई नाव पानी में फंसी हो। लेकिन लास्ट वाला तो आपका दिमाग हिलाकर रख देगा, लेकिन वो देखने से पहले आपके सामने 2 चीज है, एक तरफ दूध और दूसरी तरफ शराब। तो आप किसको पसंद करो? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में ये लड़की जूते की तनी निकालकर पानी में रख देती है और एक पुतले को किश्ती लेकर बैठा देती है। अब ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई पानी में